लेके भी मतलब नहीं है। मैं जा ही रही हूँ। हाँ ये ना दूसरे वालों को बोली हूँ, वो लोग आ ही रहे हैं रास्ते में अभी। मैंने उनको ये भी बोला आप लोग यहीं पे रहोगे ना, वो वहाँ पे पक्का जाएंगे। आएगा अभी कितना आएगा, क्योंकि वो आ रहे हैं, मैंने अभी बोला है उनको कि यहाँ पर बहुत बढ़िया आप लोग आ जाइए, तो वो आ ही रहे हैं, वो पक्का वहाँ आएंगे सर। हाँ थैंक यू सर, थैंक यू सर। मैं उधर की तरफ हमारे आप लड़की लेके आता हूँ, ये थोड़ा अर्जेंट में जा रही है, थोड़ा काम है रोड में वो तो देखने वाले बाहर लेके